भाई का बर्थडे है। आज भाई का बर्थडे है। कोई खाना नहीं बनाएगा। आज की पार्टी भाई की तरफ से। समझा? चल जा। हेलो, केक शॉप। हाँ, आज भाई का बर्थडे है। अगर केक में कोई गड़बड़ हुई तो तेरी दुकान में हम गड़बड़ करेंगे। समझा? ए गार्ड, इधर आ, इधर आ। सुन, आज भाई का बर्थडे है। अगर शाम को कोई गाड़ी इधर पार्क की तो कल से न गाड़ी मिलेगी न पार्क। समझा? चल फुट। केक नहीं आया। भाई हाँ, केक। केक। हाँ। भाई खुश हो जाएगा। भाई आइए भाई। सब एक साथ। हाँ, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू भाई। Cough can come anytime, anywhere. इसलिए साथ रखें डोलोसिल्स कफ लॉजेंज। जल्द काम, लंबा आराम।